इस दुनिया में एक ऐसा जानवर है जो आज तक किसी से पाला नहीं जा सका, जिसको आज तक पट्टा नहीं पहनाया जा सका। एकमात्र जानवर है इस दुनिया में जिसको आज तक इंसान कभी पाल ही नहीं पाया, क्योंकि अगर तुम उसके बच्चे को उठा लाए तो वह उस इलाके को तबाह कर देगा। बहुत गजब का सोशल संगठन है उनका, और उनमें फीमेल को लेकर कभी लड़ाई नहीं होती। उनके समाज में जो बुजुर्ग होते हैं वह कभी शिकार नहीं करते। जवान शिकार करते हैं, वह लेकर आते हैं और पहले बुजुर्गों को देते हैं, फिर खुद खाते हैं। तुम उनको बंदी बना लो, चाहे कितना भी उनको खाना खिला दो, मौका पाते ही वह आपको फाड़ के रख देंगे। और वह है भेड़िया। इसलिए भेड़ियों को आज तक कभी गुलाम नहीं बनाया जा सका। हमारे साथ जुड़ने के लिए हमें